ट्रैवलर मिस्टर सिंह को फॉलो कर लो जल्दी से नहीं तो ट्रेन छूट जाएगी। हम खड़े हैं अभी शनाग में, कैंपिंग कर रहे थे। हमें ये प्यारे प्यारे बच्चे मिले हैं, बहुत ही सुंदर गांव के, खेल रहे थे। तो कैसा लगा बेटा आपको? यूट्यूब देखते हो? ठीक है, क्या क्या नाम बताओ अपना एक एक बार। आयुष, मृदुल, यशविन, रिहान, समर्थ। सारे एक ही क्लास में पढ़ते हो? नहीं। अलग अलग? तो अभी छुट्टियां चल रही हैं, एंजॉय कर रहे हो? हमारे को अपना बचपन याद आ गया, ऐसे खेलते थे हम सारे दोस्त मिलके। ये तो हीरो ही लग रहा है मेरे को चश्मा लगा के। तो बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। मैंने नहीं दिया है, क्या दिया? मटर। तो मैं कहा मेरे पास बिस्कुट नहीं थे, इसने बिस्कुट चॉकलेट रखता हूँ मैं गाड़ी में, इस बार मेरे को थे नहीं। मैं कहा चलो बच्चों को कुछ खिलाया जाए। तो बच्चे एंजॉय कर रहे हैं। चलो, थैंक यू।